ये अभी अभी फिर से एक्सीडेंट हुआ है। जो खड़ी गाड़ियाँ थी उनमें फिर से आगे से पीछे से एक गाड़ी ठुकी है। आगे कोई रेड लाइट वगैरह लगा दीजिए कुछ। लगाओ सब लेके संग, बैरिकेड लगाए सब लेके संग, गाड़ी बाहर तमाम लगाई। कितना बेवकूफ ड्राइवर है, पागल है बिल्कुल ही, ईयरफोन लगा के चला रहा है। गाड़ी आगे, गाड़ी आगे। पीछे से गाड़ियां रोकनी चाहिए ना इनको। अरे टोल पे मना करो, टोल पे